गुड मॉर्निंग माई डियर स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू टूडेज क्लास. डियर स्टूडेंट्स, आई होप दैट ऑल ऑफ यू आर टेकिंग केयर ऑफ योर सेल्फ. एंड डियर स्टूडेंट्स, आई एम वेरी हैप्पी टू इन्फॉर्म यू ऑल दैट द स्कूल इज रेडी टू वेलकम यू बैक इन इट्स प्रेमिसेस. सो व्हेन वी विल बी ऑन मीटिंग ऑन मंडे, योर क्लास विल बी हैपनिंग इन पर्सन. I hope you all are excited for the first day of this year. Okay, in a way we can say it's the first day because we people haven't met. So I hope that all of you have prepared yourself to come to school on Monday. If you have not, then please prepare yourself for it. Okay, give a call to your class teachers and they will guide you about what you have to do before coming to school on Monday. Okay, so my dear children, now let's get to today's class. Dear students, in today's class once again we will be reading Weathering a Storm in Erasmus by Harsh Mandar. Okay, we will be reading it and all we'll also be discussing its questions and answers. So I hope that you are ready for both. You people know that it's a very amazing chapter. It's highly exciting. It's a highly exciting story about a 19-year-old boy named Prashant who leads his community at the time of crisis. Okay, this is the real identity of leaders, that they lead efficiently at the time of a crisis. And Prashant is doing the same, right? Prashant is doing it very nicely and he is doing the same. All right, now children, what has happened in the story? Prashant, who was at a friend's house, he has come back to his village. Okay, in the Red Cross shelter of the village, because now all the houses of the village, they have been washed away by the heavy floods and the cyclone. Okay, now Prashant has taken up the role of leadership. He has made small groups. Like one group is there for cleaning, one group is there for taking care of the children. Like this, he has made groups for the efficient working of the shelter. Okay, now let's read and find out what more Prashant has to do. So please open page number 41 of your supplementary reader book, Moments. As the weeks passed, Prashant was quick to recognize that the women and children were sinking deeper and deeper in their grief. We did this line yesterday as well, but we'll be starting with it. Okay, what is grief? Sadness. Because I told you this yesterday as well, and once again I'm repeating, because of a lack of emotional support. Okay. बिकॉज उन बच्चों के पास पेरेंट्स नहीं है, उन लेडीज के पास उनके बच्चे या उनके हस्बेंड्स नहीं हैं, इस वजह से देर इज एन इमोशनल वॉइड. ओके, VOID, इमोशनल वॉइड इज देयर विच दे आर एक्सपीरियंसिंग. वॉइड मीन्स एम्प्टीनेस, ब्लैंकनेस. ओके, और बिकॉज वो वॉइड है तो उस वॉइड में क्या फील हो रहा है? ग्रीफ, सैडनेस फील हो रही है उस वॉइड के अंदर. ओके, वो सैडनेस कहां से आ रही है? बिकॉज उन लोगों के पास कोई भी अपना नहीं है. ही परसुएडेड, परसुएडेड मीन्स कन्विंस्ड. उसने रिक्वेस्ट करी. ही रिक्वेस्टेड द वुमेन to start working in the food for work program started by an NGO. तो एक NGO आया वहाँ पे, उस NGO ने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया
What was that program? It was food for work. कि अगर तुम कुछ काम करोगे तो तुम्हें उसके बदले में खाना मिलेगा. ओके, खाना मिलेगा, फूड मिलेगा, या फिर खाने के पैकेट्स मिलेंगे, या खाने का सामान मिलेगा. तुम्हें कुछ ना कुछ तो जरूर मिलेगा, फूड मिलेगा. एंड फॉर द चिल्ड्रन ही ऑर्गेनाइज्ड स्पोर्ट्स इवेंट्स. और उसने बच्चों के लिए स्पोर्ट्स इवेंट्स ऑर्गेनाइज किए. ही हिमसेल्फ लव्ड टू प्ले क्रिकेट एंड सो ही ऑर्गेनाइज्ड क्रिकेट मैचेस फॉर चिल्ड्रन. सो प्रशांत हिमसेल्फ वॉज इंटरेस्टेड इन क्रिकेट, सो ही ऑटोमेटिकली चोज क्रिकेट. राइट, वट एवर थिंग इंटरेस्ट यू, यू टेन टू गो मोर ऑन इट, ड्वेल मोर ऑन इट. राइट, अगर आप में से कोई प्रशांत की जगह होता एंड सपोज योर फेवरेट स्पोर्ट वुड हैव बीन फुटबॉल, सो यू वुड हैव गॉन विद फुटबॉल. ओके, और इफ यू वुड हैव बीन इंटरेस्टेड इन बास्केटबॉल, यू वुड हैव गॉन विद दैट. ओके, सो दिस इज वॉट इज हैपनिंग. ओके, प्रशांत उन लोगों को नहीं चाहता कि उनके पास एम्प्टी टाइम हो, उनके पास फ्री थॉट्स हो, जो कहीं पे भी नेगेटिव चीज़ों को सोचे. ओके, वो लेडीज़ हैं, वो अगर खाली बैठी रहेंगी तो वो यही सोचेंगी कि हाँ, जो उनके लाइफ में नेगेटिविटी है, बच्चे भी ऐसा ही सोचेंगे, और उससे क्या होगा, उनकी सैडनेस बढ़ेगी. ओके, इसीलिए प्रशांत उनको एंगेज कर रहा है. ओके, प्रशांत इज एंगेजिंग देम सो दैट दे डोंट फील सैड. Prashant engaged with other volunteers in helping the widows and children to pick up the broken pieces of their lives. Widows कौन होती हैं? A lady whose husband died. Okay, जिस lady का किसी का husband मर जाता है तो उसे हम widow कहते हैं. So, Prashant ने और सभी volunteers को engage किया और उनकी हेल्प, वो सब इकट्ठे होके उन्होंने जो लेडीज थी और जो बच्चे थे उनको, उनकी हेल्प करी फॉर पिकिंग अप द ब्रोकन पीसेस ऑफ देयर लाइफ. जो पेन और जो लॉस उन्होंने सफ़र किया है उसे अमेंड करके, ठीक है, उसे ठीक करके कुछ अपनी लाइफ में कुछ करने के लिए. ओके, उनको अपनी लाइफ को, यू नो, टू गेट योर एक्ट टुगेदर. उनकी जो लाइफ बिखरी हुई है उस लाइफ को संभालने के लिए. ओके, उस लाइफ को के जो टुकड़े हो गए, जो एक लाइफ थी उसके जो टुकड़े हो गए हैं, उन सभी पीसेस को इकट्ठा लाकर एक बार फिर से एक नॉर्मल लाइफ शुरू करने के लिए. द इनिशियल गवर्नमेंट प्लान वॉज टू सेट अप इंस्टीट्यूशन फॉर ऑर्फन्स एंड विडोज. सो जो इनिशियल गवर्नमेंट प्लान, इनिशियल मीन्स इन द स्टार्टिंग, सो जो एक इनिशियल प्लान था वो ये था कि इंस्टीट्यूशंस हम सेट कर लेते हैं जो विडोज हैं, जो जिनके हस्बैंड मर गए हैं, और जो ऑर्फन्स हैं, जिनके पेरेंट्स नहीं हैं जिन बच्चों के, अब उनके लिए हम इंस्टीट्यूशंस सेटअप करते हैं. हाउएवर दिस स्टेप वॉज सक्सेसफुली रेजिस्टेड. बट ये स्टेप को सक्सेसफुली रेजिस्ट किया उन लोगों ने. रेजिस्टेड मीन्स नॉट अलाउड टू हैपन, उन लोगों ने होने नहीं दिया ऐसा. एज इट वॉज फेल्ट दैट इन सच इंस्टीट्यूशंस चिल्ड्रन वुड ग्रो अप विदाउट लव. ओके, सो बच्चों के लिए क्या फील हुआ कि जो बच्चे हैं दे विल ग्रो अप विदाउट लव. ओके, बिकॉज ऐसे इंस्टीट्यूशंस में एक रेजिमेंटेशन होती है, एक रूल्स होते हैं, सबको वही रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं, और येस देर इज लिटिल स्पेस फॉर लव. एंड वुड एंड विडोज वुड सफर फ्रॉम स्टिग्मा एंड लोनलीनेस. विडोज मीन्स आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट अ लेडी हुज हस्बैंड डाइड, एंड स्टिग्मा मीन्स अ फीलिंग ऑफ डिसग्रेस. उन लेडीज को हमेशा एक डिसग्रेस की फीलिंग उनके अंदर आती रहेगी, उन्हें लगता रहेगा कि हमारा जो है सिचुएशन है वो ठीक नहीं है, हम
कुछ नहीं कर रहे हैं, हमारी लाइफ में हैप्पीनेस नहीं है, हम ऐसे ही अपनी लाइफ गुजार रहे हैं, ओके? एंड लोनलीनेस, लोनलीनेस मीन्स अकेलापन, द फीलिंग ऑफ बीइंग अलोन, ओके? प्रशांत ग्रुप बिलीव्ड ऑर्फन्स शुड बी रीसेटल्ड इन देयर ओन कम्युनिटी इटसेल्फ। सो उसको के ग्रुप को क्या लगता था कि जो उनकी ही कम्युनिटी है उसमें ही इनको फिर से रीसेटल कर देना चाहिए, इसी में ही बसा देना चाहिए फिर से। पॉसिबली इन न्यू फॉस्टर फैमिलीज मेड अप ऑफ चाइल्डलेस विडोज एंड चिल्ड्रन विदाउट अडल्ट केयर। सो किस में रिसेटल कर देना चाहिए? फॉस्टर फैमिलीज में, जो अडॉप्ट करते हैं, ओके? जो जिसमें अडल्ट्स जो होते हैं वो अडॉप्ट करते हैं, वो फैमिलीज को हम कहते हैं फॉस्टर फैमिलीज, ओके? फॉस्टर होम्स, यू माइट हैव हर्ड कि फॉस्टर होम्स भी क्या होते हैं, जिनका कोई नहीं होता उनको वहां रखा जाता है, ओके? वो भी अडॉप्ट करते हैं एक तरह से। सो वो जो फॉस्टर फैमिलीज हैं दे शुड बी मेड अप ऑफ चाइल्डलेस विडोज, जिन जो विडोज हैं उनके बच्चे नहीं हैं, और जो बच्चे हैं जिनको कोई अडल्ट केयर करने के लिए, उनको मिक्स करके हम बना देते हैं फैमिली। इट इज 6 months आफ्टर द डिवेस्टेशन ऑफ द सुपर साइक्लोन। सो हाउ मच टाइम हैज पास्ड? 6 months। दिस टाइम प्रशांत वाउंडेड स्पिरिट हैज हील्ड। जो प्रशांत का स्पिरिट था, जो उसके अंदर की फीलिंग्स थी, जो उसकी आत्मा थी, जो जख्मी हो गई थी, इट हैज हील्ड, इट हैज इंप्रूव्ड इन कंडीशन, वो ठीक हो गई है, सिंपली बिकॉज ही हैड नो टाइम टू बॉदर अबाउट हिज ओन पेन। बॉदर मीन्स वरी, टू फोकस। सो प्रशांत के पास जो है बिल्कुल भी टाइम नहीं है, कि वो टाइम ही नहीं मिला उसे कि वो अपने पेन पे ध्यान दे सके। हिज हैंडसम यूथफुल फेस इज वॉट द विडोज एंड ऑर्फन चिल्ड्रन ऑफ हिज विलेज सीक आउट मोस्ट इन देयर डार्केस्ट आवर ऑफ ग्रीफ। ये जो विडोज हैं उस प्रशांत की विलेज के, और जो जो ऑर्फन अनाथ बच्चे हैं, वो सबसे ज्यादा क्या देखते हैं अपने, जो उनकी लाइफ का ये सबसे ट्रबलिंग टाइम है, सबसे मुश्किल भरा टाइम है, इस टाइम पे वो किसकी तरफ देखते हैं? वो प्रशांत के फेस की तरफ देखते हैं, ओके? वो प्रशांत के फेस की तरफ देखते हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप दैट यू ऑल हैव लव्ड दिस चैप्टर लाइक आई हैव, ओके? इट वॉज अ ब्यूटिफुल स्टोरी, एंड नाउ इट्स टाइम फॉर अस टू क्विकली गेट टू द क्वेश्चन आंसर्स, ओके? सो ग्लॉसरी हैज बीन गिवन हियर, यू ऑल हैव टू राइट दिस ग्लॉसरी बिफोर यू राइट द क्वेश्चन आंसर्स इन योर नोटबुक। वट नाउ लेट्स गेट टू द क्वेश्चन आंसर्स, थिंक अबाउट इट। What havoc has the super cyclone wreaked in the life of the people of Odisha? Havoc means जो damage होता है, जो कहर होता है, जो loss होता है। So क्या loss हुआ था, initial loss क्या हुआ था उस super cyclone की वजह से, वो सब लिखना है, okay? जो damage हुआ था, जो प्रशांत जब अपने फ्रेंड के घर पे था, आसपास क्या डैमेज हो रहा था, यू कैन डिस्क्राइब दैट। हाउ हैज प्रशांत अ टीनेजर बीन एबल टू हेल्प द पीपल ऑफ हिज विलेज। सो प्रशांत का सबसे पहले तो उसने हेल्प करने के लिए क्या किया, वो लीडर बना। लीडर बनने के बाद उसने क्या क्या चीजें ऑर्गेनाइज करी, जैसे फूड ऑर्गेनाइज करा, क्लीनलीनेस ऑर्गेनाइज करी, ठीक है? और उसके बाद जो सब हमने लास्ट में पढ़ा है कि उसने कैसे जो विडोज और जो ऑर्फन्स थे उनके लिए रीसेटलमेंट प्लान बनाया, ओके? दीज थ्री पॉइंट्स यू हैव टू मेंशन। डियर स्टूडेंट्स, द वर्ड लिमिट फॉर द आंसर्स विल बी 50 to 60 words।
okay? The word limit for writing the answers will be 50 to 60 words. How have the people of the community helped one another? So, जो community में लोग थे उन्होंने एक दूसरे की help करने के लिए क्या किया, वो कैसे उन्होंने volunteers बने, okay? कैसे उन्होंने एक दूसरे का take care करा जब shelters थे और वो groups में divide हुए, फिर उन्होंने क्या क्या काम करा, that you have to tell, okay? Prashant was assigning the roles. Prashant जो था वो duties दे बता रहा था, but the people, they were actually doing it, okay? So you have to mention that. What role do the women of Calicut play during these days? So जो प्रशांत की village थी उसका नाम था Calicut, okay? उसका नाम था Calicut. So उस village की ladies ने क्या role play किया, okay? How they came forward and helped, that you have to write, okay? Why do Prashant and other volunteers resist the plan to set up institution for orphans and widows? Orphans ke liye ek separate reason diya tha ki how, which was about them growing up, ki wo kaise grow up honge. Ladies ke liye alag, widows ke liye alag reason diya tha ki wo kya, kaun si feeling experiences karengi. Do feelings thi, okay? One was loneliness, other was stigma. Mention that, okay? See, hamesha main kehta hu, read the chapter. There are so many questions in the chapter only, okay? 9th, 10th, 11th, 12th. In these classes, you cannot rely on your notebook, okay? Change your thought process. Rely on reading the chapter. Okay, please note down the important points of the chapter and then please use them when you are answering the questions in the exam. What alternatives do they consider? So there were not many alternatives which were considered. There was just one alternative. Okay, mention that. Clear? Yes, sir. Do you think Prashant is a good leader? Now, this is an opinion based question. Opinion based question, I always say yes or no. But in this chapter, I think it is very much clear to all of you that the answer is a resounding, a loud yes. Okay, it's a loud yes. Do you think young people can get together to help people during natural calamities? So now again, one another opinion based question is that do you think young people can do this? Yes or no, whatever you write. See, in this question there are two parts. I always say that yes or no, no, whatever you write, you don't get marks for it. You get marks for the reason that you mention, okay? Reason जो है वो properly आप write करेंगे, whether your answer is yes or no. I am fine with both, okay? So dear children, I hope that you have enjoyed this lesson and you have learned a lot from this chapter. This is our lesson for today, and if you have any doubts then please convey them to me, okay? कुछ भी चीज़ अगर आपको clear नहीं है then please ask, and that's it for today. I'll be seeing you all on Monday in the classroom. That's it for today. Thank you. Bye.